देखो डशकी नहा रही है, कितना सुंदर नहा रही है, हिल डुल ही रही है। गजब, ये साबुन लगा रही डशकी। गजब गजब, इतना शांत तो हम लोग नहीं नहाते। लोलो देखो, हाय लोलो। तुम्हारी डशकी। हाय डस्की, डस्की कितना सुंदर नहा रहे, बिल्कुल हिल डुल रही तरह तो बच्चे रोते हैं। गजब। ये कोई रानी महारानी थी जो आ गई है। कितना सुंदर बैठ के नहा रही है, बाप रे बाप। ये साबुन लगा रहे हैं कि वो सच में साबुन लगा रहे हैं? हाँ, एक बार वो लगा चुकी है मेडिकल। बाप रे बाप, मैं तो सोच भी नहीं सकती कि इतना शांति नहाएगी। अरे तभी तो आप रोज चिल्लाते हो नहलाने के लिए। डचको नहा रहे हो, नहा रहे हो डचको। गजब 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 डचको भाई, गजब। और देख भी रही है साबुन लगा के। हाँ, जिस तरह चाहे डस्क के नहला दो, ऊंची मुच्छी सब धो के। अरे वाह। अब पानी डालो तो फिर हम वो करें। पानी अच्छा इसी में घुसेड़ दे रहा है, बाथ टब में नहाती है डस्की। गजब, बाथ टब में नहाती है। अरे वाह, ये शान देखो भाई, डस्की तो नहा ली सुबह सुबह। सुबह सुबह नहा ली डस्की भाई, सुबह सुबह नहा ली। गजब गजब, हमारा ढोकला जल जाएगा, मैं देखने जा रही हूँ। तुम्हारी डस्की भाई मजे कर ली। और थोड़ा हिल भी नहीं रही है। बहुत सुंदर नहा रही है, बहुत सुंदर। आप छिटकी है। गजब गजब डस्की, गजब गजब।